बढ़ता चला जा रहा है। और ये ज़ियाउद्दीन है। हाँ, आइए आपकी वीडियो बना दें सर। ये हमारे भाई थे, हमारे साथ जो है वो दोस्ती यारी हो गई इनकी। ये हमारे बारिश के साथी हैं। बिल्कुल, हम मेरे साथी और हम लोग काफ़ी दूर से जो है वो बारिश को फुल एंजॉय कर रहे हैं। हाँ बारिश के फुल टाइम मजे ले रहे हैं। मज़े ले रहे हैं। तो हम लोग KDS से जो है साथ आ रहे हैं। मैं खड़ा हुआ, मैं सीधा खड़ा हुआ। हाँ हाँ, सीधे खड़े में सर, बिल्कुल। और आगे का अक्षर दिखाता हूँ मैं। पानी बढ़ता चला जा रहा है यहाँ पे, और बहुत सारे लोग इससे डरे हुए भी हैं, और बहुत सारे लोग जो है वो मेरी तरह जो है इसको एंजॉय भी कर रहे हैं। जब तक ज़िंदगी है तो डरना कैसा। बहुत पानी है, इंतहा, टू मच वाटर। ये हम लोगों ने कुछ पना गाह बनाई हुई अपनी, सब लोग ये देख सकते हैं आप लोग। ये बाइक्स खड़ी हुई हैं और सब लोग जो है यहाँ पर